नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं करंजी। चलो शुरू करते हैं इस रेसिपी को। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना। करंजी बने पाए हिशोब 3 तरकार करंजी छानचं, मैदा, शुगर पाउडर, सुजी, स्वाद अनुसार नमक, घी, कोकोनट, काजू, इलायची। और हम घी को कढ़ाई में डालेंगे और फिर सूजी फ्राई करेंगे। और फिर शुगर पाउडर और फिर कोकोनट, काजू और इलायची। और हम मैदा को बोल में डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, ऑयल डालेंगे और फिर एक डो बनाएंगे। और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के उसको नीड करेंगे और फिर हम कवर करेंगे। और हम छोटे छोटे गोल बनाएंगे और फिर हम उसको बेल देंगे। और फिर हमने करंजी छानचो लिया है और हम उसको करंजी छानचो में डालेंगे और फिर उसमें कोकोनट डाल देंगे, काजू और इलायची। और फिर उसको बंद कर देंगे। जहाँ पर आटा है उसको निकाल देंगे और फिर उसको खोल के डालेंगे। और फिर हम दूसरा बनाएंगे। और उसको हम हाथ से मोड़ देंगे। और फिर तीसरा बनाएंगे। और फिर हम उससे फोर्क में दबाएंगे। तीसरा टाइप का भी हो गया। और फिर हम उसको फ्राई करेंगे। और फिर हम उसको निकाल के प्लेट में डालेंगे। और हम फिर से वो बनाएंगे। दोस्तों, हमारा करंजी हो गया है। एंजॉय कीजिए और थैंक्स फॉर वॉचिंग।